नमस्कार दोस्तों, गौ सेवा परिवार उपचार टीम ग्रुप में आपका स्वागत है। एक स्ट्रीट डॉग काफ़ी घंटों से परेशान थी, जिसको डिलीवरी होनी थी और वह बच्चा फंस गया, जिसकी सूचना गौ सेवा परिवार टीम के रविराज सिंह को लगी। उन्होंने तुरंत पहुंचकर बड़े प्यार से उसको हैंडल करके और उसके बच्चे को निकाला और बच्चा तो मृत हो गया, लेकिन उसकी माँ बच गई। और देख सकते हैं आप कितने आराम से बैठी है। उसके बाद बिस्किट भी खिलाए और दूध भी रखा, लेकिन वह कुछ नहीं खा रही थी, केवल अपने मृत बच्चे को लाड़ कर